कभी कभी ऐसा होता है कि घर पे थोड़ा सा आटा बच जाता है रोटी का, तो उससे हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस सा ये नाश्ता। यहाँ पे मैंने बनाया है आटे का पास्ता, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में टेस्टी के साथ में हेल्दी भी है और बड़े से लेकर बच्चों तक सबको बहुत पसंद आएगा। पहले भी मैंने एक रेसिपी डाली है अपने यूट्यूब चैनल पे आटे के पास्ते की, लेकिन उसको बनाने में बहुत डिफ़िकल्टी आ रही थी काफ़ी लोगों को, तो ये बहुत ही सरल तरीके से मैंने बनाया है। तो यहाँ पे सबसे पहले ये बचा हुआ आटा है, और जो हम आटा लगाते हैं ना रोटी के लिए वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, तो हमें इसके लिए थोड़ा सा हार्ड वाला आटा चाहिए जिसे बनाने में काफ़ी अच्छा रहता है पास्ता। तो यहाँ पे देखो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है ये। तो इसको इसी वाले आटे को हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें कोरा आटा डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, और इसको अच्छे से थोड़ा सा टाइट आटा लगा के तैयार करेंगे। आप चाहो तो इसके लिए फ्रेश वाला आटा लगा के भी तैयार कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि बचे हुए आटे से ही आपको ये पास्ता बनाना है। एकदम टाइट वाला आटा लगा के आप यहाँ पे पास्ता बना के तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो मैंने इसमें थोड़ा आटा डाल दिया था कोरा वाला, और ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो चुका है। इस तरीके से ही हमें चाहिए ये, ताकि ये अच्छा बने और काफ़ी बढ़िया रहे खाने में। तो फटाफट से इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना के तैयार करेंगे, जैसे हम रोटी के लिए बनाते हैं उसी तरीके से। तो यहाँ पे इसको बेल लेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखना है इसे, और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है रोटी को, थोड़ा सा थिक रखेंगे, जिससे कि अगर आप मोटा बनाओगे ना तो ये जो पास्ता होगा वो थोड़ा कच्चा रह जाएगा और खाने में अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए इसकी थिकनेस इतनी रखना जैसे मैंने रखी है, और इसी तरीके से आप सारी रोटियां बेल के फटाफट तैयार कर लेना। तो यहाँ पे कट करने के लिए मैंने ले लिया है एक बोतल का ढक्कन। इस तरीके से आपके घर पे कोई भी बोतल का ढक्कन होगा तो यहाँ पे फटाफट से इस तरीके से कट कर लेंगे हम छोटी छोटी सी, ये यहाँ पे राउंड शेप में। तो इसी तरीके से इनको सबको कट कर लेना, और उसके बाद मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा लेती हूँ कि इस तरीके से हम इसको बनाएंगे, जो बनाने में बहुत सरल है, आसान है, बच्चे भी इसे बना सकते हैं। तो आप लोग बच्चों को दे सकते हो, बच्चों की क्रिएटिविटी भी हो जाएगी और उन्हें बनाने में मज़ा भी आ जाएगा और आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो दोनों साइड से पहले इसे प्रेस करना, और उसके बाद इस तरीके से इसको प्रेस कर लेना, और फटाफट से इसका डिज़ाइन बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी तरीके से फटाफट से सबको बना के तैयार कर लेना। एक बार मैं फिर से दिखा लेती हूँ कि दोनों साइड से इस तरीके से प्रेस करना, और फिर बीच में इस तरीके से इसको प्रेस करके यहाँ पे इस तरीके का डिज़ाइन बना लेना। आप चाहो तो अपने हिसाब से कैसे भी डिज़ाइन बना के तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पे रेडी हो चुका है। यहाँ पे पानी थोड़ा गर्म हो गया है, तो गर्म पानी में हम डाल देंगे 1 चम्मच नमक छोटी वाली, और इसके साथ में ही मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाला है थोड़ा सा। जो तेल भी आप अपने घर पे खाने में यूज़ करते हो उसको इसमें डाल लेना, और जैसे ही पानी बॉईल हो जाएगा उसके बाद डाल देना इसमें ये पास्ता। तो यहाँ पे पास्ता को बिल्कुल भी हिलाना मत, ये खुद ही धीरे धीरे उठते हुए ऊपर आ जाएगा, और जैसे ये सब पास्ता ऊपर आने लग जाएगा ना, उसके बाद चम्मच से थोड़ी देर तक इसे इस तरीके से हिला लेना, और ज़्यादा देर तक भी इसे पकाना नहीं है। ऐसे ही जब ये बॉईल होता रहेगा 2-3 मिनट इसे बॉईल करते हुए पका लेना। कुल मिला के 5 से 7 मिनट हमें इसे पकाना है, हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है। और ये देखो यहाँ पे काफ़ी सेमी कुक ये हो चुका है, तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से सारे पास्ते को निकाल लेना, इस तरीके से एक छन्नी से दूसरे छन्नी में इसे डालते हुए निकाल लेना, ताकि जो इसका पानी है ये सारा ही निकल जाए। और जो इसका बाकी वाला पानी है जिसमें हमने पास्ता को बॉईल किया था, इस पानी को बिल्कुल भी फेंकना मत। इस पानी को हम आगे पास्ता बनाने में यूज़ करेंगे, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, इसलिए इसे साइड में रख लें। और अब हम क्या करेंगे, इस पास्ता को यहाँ पे बर्फ़ वाले पानी में डाल देंगे ठंडे ठंडे। बस इसे यहीं पे रेस्ट करने के लिए छोड़ दो। अब बनाते हैं पास्ता। यहाँ पे पैन में मैंने सबसे पहले ले लिया है सरसों का तेल। सरसों का तेल का टेस्ट इसमें बहुत बढ़िया आता है। थोड़ा सा जीरा इसमें डाल लेना, जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे एक प्याज डाल देना, जिसे बहुत ज़्यादा बारीक कट कर लेना, या फिर आप इसे चॉपर में चॉप कर सकते हो। तो हल्का सा इसे भूनना, जैसे ये ट्रांसलूसेंट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा लहसुन ऐड कर लेना, जिसे हम बारीक से चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे हल्का सा लहसुन को भी भून लेना। उसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे बारीक कट की हुई हरी मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो यहाँ पे बारीक कट की हुई हरी मिर्च को स्किप कर सकते हो या फिर कम कर सकते हो अपने हिसाब से। उसके बाद जैसे ये थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे हम टमाटर। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा साइज़ का टमाटर बारीक कट कर लिया था, उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे। और सारी चीज़ों को बनाते हुए एक चीज़ का ध्यान रखना कि गैस का फ्लेम
हमेशा लो होना चाहिए ताकि कुछ भी चीज़ें जले ना। तो यहाँ पे टमाटर को गलाने के लिए आधी चम्मच थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। ज़्यादा नमक ऐड मत करना क्योंकि जो सूप है उसमें भी नमक है, इसीलिए इसमें नमक कम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर को अच्छे से गलने देंगे। जैसे ही टमाटर गल जाएगा उसके बाद हम इसमें सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सब्जी में इसमें ऐड किया है बारीक कट की हुई शिमला मिर्च और इसके साथ में ही ऐड किया है बारीक कट किया हुआ गाजर। बहुत ज़्यादा बढ़िया इसका टेस्ट आता है। बाकी अगर आपको कुछ और सब्जी भी इसमें ऐड करनी है तो आप कर सकते हो, या स्किप करना है तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पे उसके बाद बेसिक मसाले कुछ ऐड करेंगे, जैसे थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्का सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। हर मसाले को यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ही डालना क्योंकि हम इसमें और भी चीज़ें ऐड करेंगे। तो इसको थोड़ी देर तक इस तरीके से पका लेना। उसके बाद यहाँ पे 1 चम्मच डालेंगे मैगी मसाला। मैगी मसाले से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। और जो सूप था ना जिसमें हमने पास्ता को बॉईल किया था, उसके बाद इसको थोड़ा सा इसमें ऐड कर लेंगे जिससे कि सब्जियाँ हल्की सी कुक हो जाएं। ओवर कुक सब्जियों को नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा टमाटो केचप ऐड कर लेना। इसके साथ में ही ग्रीन वाला चिली सॉस ऐड कर लेना, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया इसका टेस्ट लेके आता है। इसमें अगर आप चाहो तो सोया सॉस या विनेगर भी ऐड कर सकते हो। मैंने नहीं किया है क्योंकि मैं इसको थोड़ा हेल्दी तरीके से बना रही हूँ। तो यहाँ पे जैसे ये सब्जियाँ हल्की कुक हो जाएंगी उसके बाद यहाँ पे पास्ता वाला जो सूप है ना उसको ऐड करेंगे इसमें। उसके बाद डायरेक्ट इसमें पास्ता को ऐड कर लेंगे, इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो पास्ता है वो थोड़ा सा अपना स्टार्च छोड़ेगा, जिससे कि ये सूप बढ़िया बनेगा, एकदम गाढ़ा बनेगा और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे इसको पकने देते हैं थोड़ी देर तक। तो यहाँ पे बिना ढक्कन के ही मैंने इसे पका लिया था, इसको ढकने की ज़रूरत नहीं है, ओवर कुक हो जाता है वरना। तो यहाँ पे देखो काफ़ी बढ़िया ये बना है, हल्का सा इसमें सूप भी है और कितना बढ़िया इसकी ग्रेवी बनी है। और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे इसमें बारीक कट करके, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पे देखो कितना जल्दी कितना टेस्टी आटे का पास्ता बना है। बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है खाने में, सबको बहुत पसंद आएगा। एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को करना ऑन, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। और यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने चीज़ को ग्रेट करके डाल दिया था, जिससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो आप लोग भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना बना के।